अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा टॉपिक है खुश्क खांसी। खांसी 2 तरह की होती है, लेकिन आज का मेरा टॉपिक है खुश्क खांसी। यूँ ही सर्दी का सीज़न शुरू होता है, तो सर्दी के साथ ही गले के मसाइल, खांसी ये आम घरों में शुरू हो जाती है। यूँ ही सर्दी का सीज़न शुरू होता है, तो खांसी और गले का खराब होना ये आम-सी बात है। जब हम खांसी करते हैं, जब हमारे साँस की नाली में या फेफड़ों में कोई चीज़ चली जाए, कोई डस्ट वगैरह या कोई बलगम का कोई ज़र्रा, तो हमारा जिस्म हरकत में आता है, जिसे हम खाँसी कहते हैं। जब खाँसी करते वक़्त अगर कोई चीज़ बलगम वगैरह या कोई रेशा साथ बाहर ना आए, लेकिन खाँसी का अमल हो, खाँसी ज़ोर-ज़ोर से आए, तो इसे हम खुश्क खाँसी कहते हैं। इसमें सबसे पहले एहतियात ज़रूरी है। सर्दी के सीज़न में कुछ लोगों को जब घर से बाहर निकलते हैं तो ठंडी हवा उनके फेफड़ों तक जाती है, तो उसको भी खांसी शुरू हो जाती है। कुछ लोगों को नज़ला ज़ुकाम शुरू होता है, तो इसकी एहतियात सबसे ज़रूरी है। तो आपने क्या करना है कि जब घर से निकलना है तो मास्क लगा कर निकलें। जब भी आप उठें, घर से निकलें बाहर, तो मास्क लगाएं। मास्क लगाने से आपके नाक के ज़रिए, सांस के ज़रिए आपके फेफड़ों तक कोई ज़र्रा डस्ट का या ठंडी हवा नहीं जाएगी और काफ़ी हद तक आप इस बीमारी से बचे रहेंगे। आज मैं आप लोगों को एक घरेलू टोटका बताऊँगा, जिसको अप्लाई करके आप इससे शफ़ा हासिल कर सकते हैं। इसमें सिर्फ़ मैं 3 चीज़ें बताऊँगा, जो आम-सी हैं, आपके घर की किचन की हैं। ये नेचुरली हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चों से लेके बूढ़ों तक सब इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। खुश्क खाँसी असल में गले में, साँस के नाले में इरिटेशन की वजह से होती है। तो इसको खत्म करने के लिए तो पहला नंबर मैं दूँगा गरारे को। आपने 1 कप गर्म पानी का लेना है, 1 कप आप चूल्हे पर रख दें किसी बर्तन में, उसमें हाफ टी स्पून अजवाइन डालें और उसको खूब पकाएँ। जब पानी आधा रह जाए, उसका कहवा बन जाए, तो उसको थोड़ा-सा ठंडा होने दें और उसके गरारे करें। सुबह आपने निहार मुँह फास्टिंग में खाली पेट करने और रात को खाना खाने के बाद करने। ये आपने 3 से 7 दिन करने। जो खाँसी का अमल है, इंशाअल्लाह 100% आपको फ़ायदा होगा। खुश्क खाँसी को ख़त्म करने के लिए दूसरा मैं नंबर दूँगा गर्म पानी और शहद। आपने 1 कप गर्म पानी का लेना है, उसमें गर्म पानी करने के बाद आपने चूल्हे से नीचे उतार लेना। उसके बाद आपने हाफ टी स्पून शहद, हनी उसमें मिलाना है। तो आपने उसको कहवे की तरह, चाय की तरह पीना है या दिन में 3 बार पीना है, सुबह, दोपहर, शाम। इंशाअल्लाह 3 से 7 दिन के बाद ये जो खाँसी का अमल है, ये मुकम्मल आपका ख़त्म हो जाएगा। आपको इससे शिफ़ा मिलेगी। ये तिब्बे नबवी में मौजूद है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चों से लेके, छोटे बच्चों से लेके बुज़ुर्ग तक, हर तरह का पेशेंट, हर तरह का मरीज़ इसको इस्तेमाल कर सकता है। इसका कोई नुकसान नहीं है। तो इसको इस्तेमाल करें, इसका सवाब भी है और फ़ायदा भी इंशाअल्लाह। नंबर 3 और आखिरी आज का खुश्क खाँसी के इलाज के लिए, तो नंबर 3 मैं दूँगा भाफ़ को। गर्म पानी की भाफ़ लेना। भाफ़ लेने के लिए आपको किसी मशीन की ज़रूरत नहीं है। आपने एक केतली में, एक पतीली में पानी गर्म करना है, उसमें थोड़ी-सी वैक्सीन मिला लें। अगर ना भी मिलाएँगे तो कोई बात नहीं, लेकिन वैक्सीन मिला लें तो बेहतर है। अगर वैक्सीन नहीं भी आपके घर में, तो गर्म पानी की भाफ़ दें, तो मरीज़ के ऊपर, चेहरे के ऊपर कपड़ा डाल दें और जो बर्तन है जिसमें आपने पानी गर्म किया है, जिससे भाफ़ निकलेगी, उसका ढक्कन फ़ौरी नहीं सारा अलग कर देना। थोड़ा-थोड़ा करके उसको, ढक्कन को साइड पे करना है और उसके चेहरे के आगे दाएँ तरफ, चारों तरफ कपड़ा डाल देना मरीज़ के, ताकि ठंडी हवा उसको ना लगे। तो ये 2 से 3 मिनट भाफ़ आपने देनी है। ये 2 से 3 दिन आपने भाफ़ देनी है। ये उसको खुश्क खाँसी है, तो इससे उसको 100% फ़ायदा होगा। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बस भाफ़ यकदम उसका, फ़ौरन उसका ढक्कन नहीं वो साइड पे करना बर्तन का, थोड़ा-थोड़ा करके करना है। यानी कि थोड़ा-सा ढक्कन साइड पे किया, भाफ़ निकल जाएगी, फिर थोड़ा-सा और कर दें, फिर और इस तरह 4-5 मिनट उसको भाफ़ दें। तो गर्म पानी की भाफ़ देने से उसको जो खाँसी का अमल है, जो रुक जाएगा। और
مریض کو فائدہ ہوگا، مریض کو کسی قسم کی دوائی کی ضرورت نہیں. کوشش کیا کریں جتنا ہو سکے آپ ایلوپیتھی سے بچا کریں. ایک طرف جو فائدہ دے رہی ہوتی ہے، دوسری طرف جو نقصان دیتی ہے. اس لیے نیچرلی طریقے سے اپنا خود علاج کریں. میرا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ لوگ بیماریوں کے متعلق آگاہی حاصل کر لیں اور صحت کے اصولوں کے متعلق آگاہی حاصل کر کے قدرتی نیچرلی چیزوں سے، جڑی بوٹیوں سے آگاہی حاصل کر کے اپنا علاج کسی حد تک خود کر سکیں. میری ویڈیو کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں تاکہ آنے والی معلوماتی ویڈیو اب تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.